दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास एक होम थिएटर आया हुआ है और जेब्रोनी कंपनी का है और 4-in-1 में है। तो आइए दोस्तों देखा जाए क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो मैं मेन लीड लगा दिया मेन बोर्ड में होम थिएटर का, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं। अब आइए दोस्तों मोबाइल पर मैं कैमरा को सेट करता हूँ एक जगह और देख सकते हैं दोस्तों कार्डिएटर मैंने लगाया, ऊपर बज रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा बेस बज रहा है दोस्तों। अंदर का पास से सुना देता हूँ दोस्तों। आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा बेस बज रहा है और इधर क्या पोजीशन है मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये इनपुट है जो हमारा मोबाइल का ये पोर्ट से बजता है। तो ये स्पीकर है लेफ्ट राइट यानी कि दो इधर सैटेलाइट स्पीकर, दो इधर सैटेलाइट स्पीकर बजते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं। दोस्तों लॉज हो रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें कम बज रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें भी बज रहा है लेकिन इसमें कम बज रहा है दोस्तों, साउंड कम दे रहा है दोस्तों। तो आइए दोस्तों देखा जाए, मोबाइल को सेट कर लेता हूँ दोस्तों। तब तक इसको लाइन काट देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें साउंड कम दे रहा है दोस्तों। तो आइए दोस्तों मैं इसको दिखाने का प्रयास करता हूँ दोस्तों। इसमें साउंड कम क्यों दे रहा है दोस्तों। ये हमारा मेन वॉल्यूम है ऊपर का और ये बेस का है, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो आइए दोस्तों लाइट आ गई है फिर से। आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें कार्डिएटर को बार बार लगाना पड़ता है दोस्तों। जिसमें कम बज रहा है उसमें
सकते हैं दोस्तों मेरा वॉल्यूम में थोड़ा दिक्कत है। तो दोस्तों वॉल्यूम का एक पॉइंट मेरा कट चुका है। ये 6 पिन में वॉल्यूम है। तो दोस्तों एक को मैं शॉर्ट कर देता हूँ दोस्तों, तो हो सकता है हो जाए। आइए दोस्तों करके देखता हूँ दोस्तों। तब तक मैंने सोल्डिंग आयरन लाइन में लगा दिया हूँ। सोल्डिंग आयरन गर्म होते हैं। तब तक मैं यही कहना चाहता हूँ दोस्तों कि मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो खूब शेयर करें अपने दोस्तों में, ताकि हमारा काम का भी प्रचार हो। और जैसे जैसे हमारे पास काम आएंगे रिपेयरिंग का, वैसे वैसे हमने वीडियो और भी डालते रहेंगे और आप लोग को भी कुछ जानकारी मिलेंगे वीडियो से। तो दोस्तों वीडियो खूब शेयर करिए अच्छा लगे तो, और लाइक में बतलाइएगा कि वीडियो कैसा लगता है। और यह काम करने का जो मैंने ठाना है, क्या यह काम सही है या गलत है, ये भी बतलाइएगा। क्योंकि कितने लोग इलेक्ट्रॉनिक्स का काम में इंटरेस्ट नहीं देते हैं। दोस्तों बगल में गाना बज रहा है, सॉन्ग बज रहा है, इसलिए मैं क्षमा चाहता हूँ। और कुछ बच्चे लोग हल्ला कर रहे हैं।
दोस्तों आपने देख लिया, मैं उसको एक में ट्विस्ट कर दिया, सोल्डिंग कर दिया वॉल्यूम को, क्योंकि एक चैनल का हमारा सही है, एक चैनल का हमारा खराब बता रहा था दोस्तों। तो आइए देखते हैं फिर से। सप्लाई में लगा दिया दोस्तों, और फिर से कार्डिएटर को रीड करा लेता हूं दोस्तों। अरे गुलफाम तू क्यों अपना बुरा चाहे, सिर्फ आंधी की नहीं ना मेरा मौत से ही पहले क्यों अपनी कदा चाहे। चल चाटा मारूंगा, चल चाटा मारूंगा। चल सुंदर डिप्टी कमिश्नर तक रिलेशन है अपना, डिप्टी कमिश्नर तक रिलेशन है अपना। बंधन के मैं चलती हूँ बन के कदा, हर लम्हा मंडराती हूँ। शोर है तूफान मेरा आंचल, हलचल हूँ मैं हलचल, बच के रहना न ओ मजनू के नाना, मेरी आन बान से मिटा दूंगी मैं वरना तुझको हिंदुस्तान से। बच के रहना तुम वादा, ओ मजनू के नाना, मेरी आन से मिटा दूंगी मैं वरना तुझको हिंदुस्तान से, मिटा दूंगी मैं वरना तुझको हिंदुस्तान से। दोनों हमारा दोस्तों कंप्लीट हो गया दोस्तों। देख लिया हमारा बज रहा है। अच्छा रीना जी, हाँ जी, तुम डिप्टी कमिश्नर हो, कमिश्नर हूँ। सूरत से तो भिखारन लगती हो। वीडियो में यही समाप्त करता हूँ दोस्तों। आपको दोनों चेक करा दिया दोस्तों, दोनों हमारा बज रहा है सैटेलाइट स्पीकर। और ये थोड़ा सा कोड में प्रॉब्लम लग रहा है मुझे, ये बदला जाएगा तो हो जाएगा दोस्तों। चेंज करना पड़ेगा इस कोड को, क्योंकि यहाँ पर। चलिए दोस्तों, वीडियो यहीं रोक समाप्त करता हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें।